एवरीवन, अभी हम देखेंगे जॉली फोनिक्स के थर्ड ग्रुप में, जिसमें जी, ओ, यू, एल, एफ, बी ये 6 लेटर आते हैं। एंड इसको पढ़ते कैसे हैं? जॉली फोनिक्स में ग, अ, अ, ल, एफ, ब। जब ये पढ़ लिया देन बच्चे को कुछ सीवी या वीसी लेटर पढ़ाएं। इसके बाद फन वे में, जैसे ऑन, ऑग, आओ या गा, गे, गो, ऑन, अप, उल, सी, सा, सु, सो, गो, इस तरीके से तो वो बताएं। उसके बाद आप थ्री लेटर में उसको वर्ड बताएं कि जैसे ग से गैस, गर्ल,